मैं आपको एक नुस्खा बताता हूँ। घर बैठे ऐसे लोग मुझे समझते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, मुझ पर एतबार करते हैं। बड़ी जुर्रत के साथ ये नुस्खा करता हूँ। अक्सर हमें घरों में मसाइल होते हैं एंड दीज नेचुरल ब्लेसिंग्स आर ट्रियर ऑफ हेल्थ। बनफशा 3 तोला ले लीजिए। 3 तोला से मुराद ये 36 ग्राम ले लीजिए और आधा किलो पानी में डालकर रात को रख दीजिए। सुबह इसको जोश दीजिए और चीनी डालकर जो है 1 किलो चीनी डाल लीजिए और इसका शरबत तैयार कीजिए। 4 तोला यानी 1 छटांग जितना जो है शरबत मिलाकर, और अर्के गौ ज़ुबान 12 तोला। अर्के गौ ज़ुबान पर भी मेरे लेक्चर मौजूद हैं, बनफशा पर भी मौजूद हैं। ये मिलाकर लीजिए। ऐसे लोग जिनको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सर दर्द, बुखार, कान दर्द या आँख दर्द होता हो, उनके लिए बहुत ही मुजर्रब है।